बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। क्या हाल है जी सब दोस्तों का, उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। और जो हमने हम्माम में फ़िटिंग की है आज मैं आपको वो दिखाऊंगा और क्या क्या कनेक्शन किए हैं, कौन कौन से पॉइंट लगाए हैं वो दिखाता हूँ अभी आपको। ये देखें, ये हम्माम में फ़िटिंग हरारी हो गई है। ये भी फर्स्ट फ्लोर ग्राउंड फ्लोर पर है हम लोग, कुर्सी का कमोड का, और ये ऊपर से जो पानी आएगा उसकी लाइन। अभी मैं चलता हूँ लेके आपको दूसरे हम्माम की तरफ। ठीक है, दूसरा हम्माम ये रहा। ठीक, ये लाइन बाहर को लेके चलता हूँ फर्स्ट फ्लोर पर। इधर से भी रास्ता है लेकिन हम दूसरी साइड से जाएंगे। नीचे जैसे नक्शा, ठीक है। इसकी पानी की लाइन और ये किचन और इसके वॉशरूम। नीचे वॉश बेसिन और ये पानी की मेन लाइन। ठीक है, सिंक की लाइन। ठीक है, ये मक्सला, ये कुर्सी का पॉइंट है सखान, सेलफोन, और ये महबस मेन लाइन ऊपर को, बाकी वो कुर्सी का पॉइंट। बाकी बिजली का भी काम मुकम्मल हो गया इधर। ठीक है, ये सफा वापस की लाइन।
इधर कुछ भी नहीं है, कोई फिटिंग नहीं है। ये हमाम बाद में बनाएंगे, पता नहीं फिटिंग करेंगे। बाकी इस तरफ ठीक है। ये सेम नीचे जो बनाई थी शेप वही है, ठीक है। इधर भी ये महबस का पॉइंट, ये सफ़ान, नीचे कुर्सी, टेलीफोन, मक्सला और ये कुर्सी और शताब का पॉइंट। ये जी सलाद और महबस का पॉइंट, ठीक है। ये भी सिंगल प्रोसीजर, ये सफ़ार, सेफोन, मक्सला और ये महबस का पॉइंट। अस्सलाम वालेकुम ठेकेदारा, कैसे हो? ठीक हो? और सुनाओ। ये जी मैं आ चुका हूँ 4th फ्लोर पर और इसमें ये हम लोगों ने फिटिंग की है, सही है। इसके साथ ये हम्माम, ये महबूस की लाइन, ठीक। ये कुर्सी के पॉइंट, तरफ ठीक है। ये इस तरफ महबूस की लाइन और कुर्सी के पॉइंट। हेलो अस्सलाम वालेकुम, हेलो खालिद। पैकेज एसी लगे हुए हैं, ओ किंगडम टावर, ठीक है। तो ये है चाचा हारिस, अल्लाह का करम चाचा, अल्लाह का करम। तुसी सुनाओ, ठीक हो? हाँ जी, कल भी तो खराब है, पता है पाइप से छोटा जा टेरेस, इसको टेरेस बोलते हैं मेरे ख्याल से। ये लिफ्ट, एलिवेटर की जगह। बाकी ये देखें जी रियाज, रियाज रियाज है। फैसलिया टावर और ये ममलका टावर। बाकी ये छोटे छोटे टावर पता नहीं कौन कौन से टावर, ठीक है। वो अलराजी का, वो सांबा बैंक का, वो अब्दुल्ला सिटी, वो नज़र आ रही होगी आपको। बाकी ओके जी, आपको ये वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को करें सब्सक्राइब। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग में। उस वक्त तक मुझे दीजिए इजाज़त। अपना और अपने इर्द गिर्द दोस्तों का, सबको घर वालों का रखे ख्याल। अल्लाह हाफिज़। और भाई कैसे हो? ठीक है, मज़े में? बिल्कुल।
ये जी मेरा टूर ख़त्म हो गया, अभी मैं जा रहा हूँ नीचे लास्ट फ्लोर पर। तब लड़के लोग काम कर रहे हैं अभी।